बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लेसन नंबर 4 में ट्री एंड शैडो इंग्लिश चैनल में आप लोगों को खुशामदीद। जैसे कि आपको दिख रहा है कि लेसन नंबर 4 में दो आवाज़, ऐसे लेटर्स जो दो आवाज़ निकालते हैं, उनको हम स्टडी करेंगे। और पिछले चैप्टर में आपने अगर ये गौर किया होगा कि मैंने क्यू को सर्कल किया था और मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको क्यू का एक रूल बताऊं। जैसे साइन करने में हम क्यू को जो है उसको काफ का साउंड जो है सिर्फ क्यू को समझते हैं, तो ऐसा नहीं है। क्योंकि क्यू इंग्लिश, क्योंकि हम इंग्लिश सीख रहे हैं, इंग्लिश के रूल्स हम अप्लाई करेंगे, हम उर्दू से इंग्लिश में कोई चीज़ ट्रांसफ़र करेंगे। तो बाकी तो ऐसा कोई लेटर नहीं है कि वो डबल करके जो है वो अपने साउंड को करता है। लेकिन क्यू एक ऐसा है, जैसे डिक्शनरी अगर आप सर्च करें तो डिक्शनरी में ऐसा होगा कि अगर आप जैसे फॉर एग्जांपल सी का लेटर सर्च करेंगे तो सी के बाद जो है आपके पास पहले पूरा ए का सीरियल आएगा, फिर सी के बाद सर दूसरे लेटर्स का सीरियल आएगा। लेकिन क्यू के लिए जब आप डिक्शनरी खोलेंगे तो क्यू में जो है हमेशा क्यू के बाद जो है यू आता है। सही। अक्सर ये मैंने इसलिए कहा है, ये उस लास्ट चैप्टर में से इंक्लूडेड था, लेकिन मैंने यहाँ जो है इसको यहाँ पे इसको डिस्कस कर रही हूँ। असल में ये होता है कि लोग ये कहते हैं कि भाई जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल साइन करने में, इकरा नाम लिखने में, हम इकरा को हमारे यहाँ यूँ लिखा जाता है IQRA। तो क्यू तो अपना साउंड उस वक्त देता है जब क्यू के बाद यू मौजूद हो। क्यू अपना साउंड उस वक्त देता है जब क्यू के बाद यू मौजूद हो। आप कायदे आज़म देखें, कायदे आज़म में भी क्यू के बाद जो है यू मौजूद होता है। आप कायदे आज़म की स्पेलिंग को अगर देखेंगे तो कायदे आज़म की स्पेलिंग होती है QUAID, कायद। सही। तो इस तरह और ऐसे ऐसे वर्ड्स, ऐसे स्पेलिंग्स जो इंटरनेशनली माने जाते हैं, जैसे होली कुरान है, तो कुरान, होली कुरान, कुरान ये वर्ड भी इंटरनेशनली वर्ड है। तो आप इसमें भी देखें कि कुरान में QURAN कुरान लिखा जाता है। तो अगर क्यू के साथ यू नहीं आना होता तो कायदे आज़म में भी नहीं आया था। कायदे आज़म बेशक पाकिस्तानी लीडर है, लेकिन कायदे आज़म को क्योंकि पूरी दुनिया पहचाना चाहते हैं तो उनका नाम इंग्लिश में लिखते हुए उसी रूल के हिसाब से लिखा गया है। क्योंकि जब हम लोग अपना कोई नाम लिखते हैं तो आप अगर उसको अपने मोबाइल में, अगर आपके पास वो ऐप डाउनलोड हो कि जिससे साउंड निकलता है, तो अगर आप यू नहीं लगाएंगे तो आपका साउंड करेक्ट नहीं आएगा। क्योंकि अपना क्यू अपना साउंड उसी वक्त लिखता है, देता है जब क्यू के साथ यू होता है। अगर आप में से किसी का नाम इकरा है या इस तरह कुछ और नाम है जिसमें क्यू का इस्तेमाल होता है, तो आप देखिएगा अगर क्यू के बाद आपने यू नहीं लिखा होगा तो वो ऐप जो है वो क्यू को साउंड नहीं करेगा। तो कुछ लोग मुझसे इसमें मुत्तफ़िक होंगे, राज़ी होंगे कि हाँ आप सही कह रही हो। कुछ लोग जो है इसको मना कर देंगे कि नहीं, आप सही नहीं कह रही हैं। तो यहाँ मैंने आपसे कह दिया है कि मैंने आपको दो एग्जांपल दे दी, एक कायदे आज़म की और एक कुरान की। ये दो वर्ड ऐसे हैं जो इंटरनेशनली माने जाते हैं, सुने जाते हैं, तो उस पर वही रूल अप्लाई हुआ जो इंग्लिश का एक रूल था। चलें आप अपने लेसन की तरफ आते हैं। लेसन नंबर 4 में मैंने आपसे कहा कि कुछ ऐसे लेटर्स हैं जो नॉर्मली साउंड देते हैं। जैसे सी की हम बात करेंगे, ये अब इसके बाद जो मेरे अगले लेसन्स होंगे तो उसमें हम इंग्लिश के बाकायदा वर्ड्स बनाना शुरू करेंगे कि हाउ टू मेक वर्ड्स फ्रॉम लेटर्स। तो ये अभी तक तो फ़िलहाल मैं आपको साइन के ही, साइन मीन्स मैंने आपको बता दिया है कि साइन का मतलब ये है कि आप अपना नाम कैसे लिखें। क्योंकि हम जब भी कोई चीज़ स्टार्ट करते हैं, कोई भी फॉर्म फिल करते हैं, तो वहाँ पे साइन का ऑप्शन ज़रूर होता है। तो कम से कम इंग्लिश सीखने के बाद या इंग्लिश की इब्तिदा करने के बाद हमें अपना नाम ज़रूर आना चाहिए। तो इसीलिए मैंने 2-3 चैप्टर जो है वो नाम पे आपके किए। या किसी और का नाम हो तो आप बिला झिझक जो है उनका नाम भी लिख सकते हैं। अगर आप पेरेंट्स हैं तो अपने बच्चों का नाम बिल्कुल जो है बिला झिझक जो है उनका नाम आराम से आप लिख सकते हैं। अब हम आते हैं सी की तरफ। सी को मैंने आपको पिछले चैप्टर्स में कहा होगा कि सी जो है ख साउंड देता है, जो मैंने कहा अभी, के, खेत और खैप। लेकिन रीडिंग के हवाले से मैं आपसे कहूँगी कि सी के बाद अगर आई आएगा तो सी जो है का साउंड देता है। देखिए हम बच्चों को बचपन से फ़ोनिक में पढ़ाते हैं कि ख ख, हम उनको ये पढ़ा रहे होते हैं। और तो वो जब आप फिर उनको कोई स्पेलिंग याद करवा रहे होते हैं, क्योंकि आपने देखा है प्रेप 2 में भी सर्कल की स्पेलिंग जो है वो बच्चों को याद करवाई होती है। तो एक तरफ बच्चे ने जो है फ़ोनिक में सी से जो है वो ख का साउंड जो है, सी से जो है ख का साउंड
पड़ा होता है, ख को आप इस तरह रिप्रेजेंट कर लें, खे का या ख का साउंड पड़ा हुआ होता है। लेकिन फिर आप जो है उससे इस उसको जब सर्कल में पढ़ाते हैं तो वो पज़ल हो जाता है कि अब मैंने तो मतलब टीचर तो ये पढ़ा रही है कि सी ख का साउंड देता है, या मतलब इसको खा पढ़ा जाता है फ़ोनिक में, फिर सर्कल में सा का साउंड क्यों दे रहा है। तो इसी तरह इसके कुछ रूल्स हैं जो कुछ जगहों पे, मैं आपको दोबारा बताऊँ, जो कुछ जगहों पे अप्लाई नहीं होते। हर जगह ये चीज़ अप्लाई होती है, लेकिन कुछ स्पेलिंग में ये अप्लाई नहीं होते। हमेशा जो है सी के बाद अगर आई आएगा तो सी जो है वो स का साउंड देगा, यानी सीन। मैंने आपसे कहा कि मैं उर्दू से इंग्लिश आपको करवा रही हूँ, तो मैं इंग्लिश के लेटर्स अगर लिखूँगी तो लाजमी वो उर्दू लोगों के लिए फ़ायदेमंद नहीं होगा। यानी स का, जैसे अगर आप अपने छोटे बच्चे को पढ़ाना चाहें तो सर्कल आप उसको कैसे पढ़ाएं, आप उनसे कहें कि सी के बाद अगर ई आए, सी के बाद अगर आई आए, सी के बाद अगर ई आए, या सी के बाद अगर वाई आए, तो ये स का साउंड दे दे। क्योंकि ये मैंने अपने बच्चे पे खुद अप्लाई किया था, वो 2.5 ईयर्स का था, और जब मैंने उसको ये चीज़ सिर्फ बताई तो वो इस चीज़ को समझ गया, और जब सी के बाद जब भी आई, ई या वाई आता था तो वो जो है का साउंड सी को देता था। अब देखिए यहाँ 2 सी है, आपका बच्चा आपसे पूछेगा ये सी तो ख का साउंड दे रहा है, और ये जो है ये सी जो है वो स का साउंड दे रहा है, और ये सी जो है ख का साउंड दे रहा है, तो क्या वो है। तो आप आराम से उसको बता दें कि ये रूल है ग्रामर का, ये रूल है इंग्लिश रीडिंग का, कि अगर सी के बाद आए हो, या सी के बाद ई हो, या सी के बाद वाई हो, तो वो का साउंड देगा। जैसे सीमेंट में आप देखें, जैसे सिलेंडर में आप देखें, सिंड्रेला की स्पेलिंग भी अक्सर लोग जो है एस से लिखने की कोशिश करते हैं, जबकि सिंड्रेला की स्पेलिंग भी सी से स्टार्ट होती है। एक्सेप्ट में बच्चे जो है वही पज़ल उनको आप ये समझा सकती हैं कि देखें 2 सी आए हैं एट अ टाइम, लेकिन इस एक्सेप्ट में इस सी के बाद जो है दूसरा सी आया है, ए सी के बाद जो तीसरे नंबर पर जो लेटर है वो सी है, इसलिए इस सी ने ख का साउंड दिया, क्योंकि उस वक्त इसका साउंड देता है जब इसके बाद आई, ई या वाई आए। तो क्योंकि सी आया है तो इसलिए इसने खा का साउंड दिया। ये सी इसके बराबर में है, लेकिन इसके बाद क्योंकि ई है तो इसने जो है स का साउंड दिया है। सही। तो ये मैं पेरेंट्स से अक्सर खुद कहती हूँ कि आपने बच्चों को खुद पढ़ाया करें। टीचर्स, अगर कुछ ऐसे टीचर्स हैं जो इनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है और वो ख्वाहिश करते हैं कि उनके बच्चे जो है पढ़े, उनके स्टूडेंट्स जो है पढ़े, लेकिन उनको कुछ टेक्निक्स नहीं पता होती है, उनको ये तो पता होता है कि हाँ ये एक्सेप्ट है, लेकिन अपने स्टूडेंट को कैसे बताएं। तो ये कुछ रूल्स हैं सी के, कि अगर आप उनसे कहें कि सी के बाद आए हो, या सी के बाद ई हो, या सी के बाद वाई हो, तो वो जो है स का साउंड देता है, यानी कि सीन का साउंड देता है। अब आते हैं जी पे। जी पे भी मैंने आपको 2 साउंड बताए थे कि जी गा का साउंड भी देता है, और जी जी का साउंड भी देता है। तो जी किस वक्त जी का साउंड देता है, जी से आम तौर पे जो है वो ग का साउंड ही आता है, लेकिन कुछ जगहों पे यानी कुछ रूल्स में, यानी कि जैसे अगर जी के बाद आए हो, जी के बाद ई हो, या जी के बाद आए हो, या जी के बाद वाई हो, तो फिर ये जो है ज यानी जीम का साउंड देता है। जैसे हम जम, अब जी से आपने गेट भी पढ़ा होता है, GATE गेट, लेकिन अब जब जी के बाद ई आया, या जी के बाद आई आया, या जी के बाद वाई आया, तो जी ने जा का साउंड दिया। जैसे GERM जम, GERAFF ईट जिराफ, और जिम्नास्टिक। तो इसी तरह एंजल में आप देखें, ज़रूरी ये मतलब ये रूल उस वक्त अप्लाई नहीं होते हैं कि आपका जी या सी जो है वो स्टार्टिंग में आए, बल्कि मैंने आपको एक्सेप्ट में सी आपको बीच में दिखाया, और एंजल में भी जी आपको बीच में दिखाया कि जी के बाद ई है, और वो एंजल में जा का साउंड दे रहा है। तो मैंने आपसे कहा कि सी से भी ख का साउंड, आमतौर पे ख का साउंड आता है, जी से भी ग का साउंड आता है, यानी सी से काफ का साउंड आता है, और जी से जो है ग का साउंड आता है। बेशक इसको हम पढ़ते जी है, लेकिन फोनिक में ये ग इसको पढ़ा जाता है। लेकिन इससे उस वक्त जो है सी से उस वक्त जो है सीन का साउंड आता है जब सी के बाद ई आई, ई या वाई हो। इसी तरह जी के बाद भी अगर ई आई या वाई हो तो जी भी फिर जा का साउंड देता है, यानी जी से आम तौर पर तो गाफ का साउंड आता है, लेकिन इन रूल्स में जो है वो जा का साउंड देता है। तो इसके बाद जो मेरा नेक्स्ट लेसन होगा तो वो जो है इंशाल्लाह मैं जो है वर्ड्स बनाना कुछ सिखा दूँगी, क्योंकि हमारे यहाँ किसी भी लैंग्वेज सेंटर में साइन का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं दिया जाता है।
एक शख्स को ये तो पता होगा कि सेंटेंस कैसे लिखना है, टेंस कैसे लिखना है, लेकिन वो अपने से छोटे को ये नहीं बता सकता है कि हाउ टू राइट अ नेम। यानी अगर आप ये चीज़ अपने छोटे छोटे बच्चों को प्रैक्टिस करवा दें तो वो किसी का नाम भी लिख सकते हैं। यानी स्पेलिंग्स याद करना ज़रूरी नहीं होगी। मैं अक्सर जो है मेमोराइजेशन के हक़ में नहीं हूँ कि बच्चों को बिला वजह जो है बर्डन डाला जाए, क्योंकि मेमोराइजेशन ऐसी चीज़ है कि अगर वो उसको मुसलसल मेमोराइज़ ना करे तो वो चीज़ जो है वो भूल जाता है। लेकिन ट्रिक्स एक ऐसी चीज़ें हैं कि अगर कोई चीज़ ट्रिक से आपने लर्न की होती है, आपने सीखी होती है, तो वो आप जो है कभी नहीं भूलते हैं। इवन सालों तक जो है आपको चीज़ याद रहती है। मैंने जो ट्रिक्स मैंने क्लास 1 में सीखी थी, आफ्टर ग्रेजुएशन भी जो है वो चीज़ें जो है मुझे याद हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको जो है मेरा ये पसंद आया होगा, और मैं आपसे फिर कहूँगी कि अगर आपको कुछ प्रॉब्लम्स लग रही हो तो आप मुझसे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे या कमेंट्स करके भी आप अपनी प्रॉब्लम जो है वो कर सकते हैं। अच्छा, जी में बहुत से लोग कहेंगे कि भाई जी के बाद जो है आई आया है, जैसे गर्ल बहुत कॉमन वर्ड अभी मेरे माइंड में आया है कि बहुत कॉमन वर्ड है, जी के बाद आई आया और वो जो है गा का साउंड दे रहा है। तो ऐसी चीज़ें बहुत कम है इंग्लिश में कि अगर ई आए या वाई आया हो तो वो जा का साउंड ना देगी, बहुत कम है। तो क्योंकि जो चीज़ ज़्यादा होती है मैं वो पढ़ाऊँगी आपको, और जैसे जैसे पढ़ाऊँगी तो ये चीज़ें जो चीज़ें कम होती हैं अगर वो थोड़ी नज़र डाल ली जाए तो वो ही आपको खुद ब खुद याद हो जाती है, क्योंकि ये बहुत कम होती हैं। तो आई होप कि आपको मेरा ये लेसन पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है लेकिन फिर भी आपको लगे कि आपके लेवल का नहीं है, तो प्लीज़ मैंने आपसे फिर कहा कि जिसका लेवल का है उस तक आप इसको ज़रूर पहुंचाएं, और वो पहुंचाने का तरीका ये है कि आप इसको शेयर टू शेयर करें। यानी जिसको आप शेयर करें उनसे आप ये दरख्वास्त करें कि आप इसको आगे शेयर करें, क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनसे मैं मिल चुकी हूँ जो बेसिक इंग्लिश जिनको नहीं आती है। जब इंसान को बेसिक नहीं आता तो वो आगे भी नहीं कर पाता है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि इसको शेयर टू शेयर करें, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में मिलते हैं, लेसन नंबर 5 में। अल्लाह हाफिज़।